तो आज हमने ओवन में फ्रेंच फ्राइज बनाए थे। इसमें हमने आलू को बॉईल किया था और उसको फ्रेंच फ्राइज की शेप में काट दिया था। तो इसके बाद हमने उसमें ऑयल, नमक, चाट मसाला डाल के ओवन में पकने के लिए छोड़ दिया था और इसका ये हाल निकला। ये तो थोड़ा सा जल गया है लेकिन ठीक है। और ये नरम है, मतलब अच्छा बना है, परफेक्ट।